राधे राधे दोस्तों, नमस्कार। बबीता किचन में एक बार फिर से आप सबका स्वागत है। फ्रेंड्स, बबीता किचन में जो रेसिपी लेके मैं आपके साथ आई हूँ वो है लहसुन की रेसिपी। लहसुन आप लोग सभी जानते होंगे, एक एंटीबायोटिक है जो छोटे बड़े सबको खाना चाहिए, जिससे हमारी कमर में दर्द, पैरों में दर्द, जोड़ों में दर्द, हर किसी चीज़ के लिए काम आता है। और इससे ब्लड सर्कुलेशन भी अच्छा रहता है, इसे ज़रूर यूज़ करना चाहिए। तो लहसुन बच्चे वैसे नॉर्मली नहीं खा पाते, तो आज मैं इसलिए लेके आई हूँ लहसुन के पुलाव। जी फ्रेंड्स, लहसुन के पुलाव लेके आई हूँ, जिसके साथ हम रायता, दही या फिर अचार किसी के साथ भी आप खा सकते हैं, काफ़ी अच्छा लगता है। और लहसुन मोस्टली बच्चों को भी खिलाना चाहिए, बट बच्चे खाते नहीं हैं। खांसी जुकाम में भी काफ़ी अच्छा होता है। लहसुन तो एक एंटीबायोटिक होती है जो हर चीज़ में काम आता है। तो आज उसी लहसुन को बच्चों को खिलाने के लिए मैं पुलाव के रूप में लेके आई हूँ। तो चलिए देखते हैं हम लहसुन के पुलाव कैसे बनाएंगे। लहसुन पुलाव बनाएंगे। लहसुन की आप बहुत सारी आपको बेनिफिट्स पता होंगे, उसी से लहसुन ज़रूर खाना चाहिए। इसलिए चलिए लहसुन पुलाव में देखते हैं मैं क्या डालूँगी। लहसुन पुलाव में काफ़ी अच्छी वेजिटेबल्स भी डालूँगी, इसलिए मैंने बीन्स भी लिया है। बीन्स भी प्रोटीन का स्रोत है, काफ़ी अच्छी होता है, बच्चों की हाइट वगैरह बढ़ाता है, तो बीन्स भी हमें खाना चाहिए। इसको मैंने बस गर्म पानी में डाल के निकाल लिया है और निचोड़ दिया है। और यहाँ लिया मैंने फूल गोभी। अब सर्दियों में काफ़ी अच्छी सब्जियाँ आती हैं, तो भरपूर मात्रा में सब्जियाँ डाल के बनाएंगे हम। गाजर भी मैंने ऐसे लंबे लंबे स्लाइस किए हैं। और मैंने लिया है एक शिमला मिर्च, जिसको भी लंबे लंबे स्लाइस, और 2 आलू, उनको भी ऐसे बड़े बड़े ही काटे हैं। और यहाँ लिया 1 कटोरी भर के बड़े वाले लहसुन, आप क्या जो है वो डाल सकते हैं। और थोड़ा सा धनिया, हरी मिर्ची, 1 बड़ा प्याज और 2 टमाटर, और अदरक का 1 इंच का टुकड़ा बिल्कुल कद्दूकस करके, और 2 टमाटर बिल्कुल बारीक काटे हुए हैं। और यहाँ कुछ खड़े मसाले लिए जो पुलाव में ज़्यादातर लगते हैं, तेज़पात पत्ता, जीरा, लौंग, काली मिर्ची, बड़ी इलायची एंड छोटी इलायची दोनों। और इलायचियों को मैंने ऐसे खोल के लिया है ताकि इसका हर दाना दाना चावलों में आए और इसका टेस्ट और बढ़ाए। और कुछ भी घर के नॉर्मल मसाले, नमक, हल्दी, लाल मिर्ची, धनिया पाउडर और गरम मसाला, ये आप अपने चावलों के अकॉर्डिंग अपने टेस्ट से डाल सकते हैं। यहाँ मैं 2 गिलास डाला है, तो उसके हिसाब से लिया है। सबसे पहले एक बड़ा से बर्तन में मैंने बड़ा कुकर रखा हुआ है, उसके अंदर अच्छा सा तेल डाल के मैं बड़ियाँ डाल दूँगी, सोयाबीन बड़ियाँ। इसको अच्छी तरह फ्राई करेंगे। डालने के बाद 1-2 मिनट चला के जब इसका थोड़ा बहुत कलर चेंज होने लग जाएगा, तब मैं इसमें आलू डाल दूँगी। देखिए मैंने आलू भी डाल दिए हैं। अब आलू और सोयाबीन को अच्छी तरह हम थोड़ा सा कलर चेंज होने तक डालेंगे। जैसे इसका कलर चेंज हो जाए, हम निकालने वाले हैं उससे 1 मिनट पहले हम इसमें शिमला मिर्ची डाल देंगे, क्योंकि शिमला मिर्ची बड़ी जल्दी पक जाती है, इसलिए इसको उसके साथ ही डाल देंगे, लास्ट टाइम पे डालेंगे। और उसको अच्छी तरह पकाते हुए 1 मिनट हम बस इसको निकाल लेंगे। जैसे शिमला मिर्ची का भी कलर चेंज होगा, हम इसको निकाल लेंगे। ये देखिए हमारी ये हो गई है फ्राई, आलू भी हो गया है, शिमला मिर्ची हो गया, निकाल लेंगे। शिमला मिर्ची आप अलग से भी फ्राई कर सकते हैं, क्योंकि शिमला मिर्ची हम बाद में डालेंगे। यहाँ मैंने इसके साथ ही डाल दिया था, तो मैंने बाद में सेपरेट किया था उसको। अब मैं गोभी डाल दूँ। गोभी के बड़े बड़े पीसेस करे हैं मैंने, ज़्यादा छोटे नहीं करे हैं, क्योंकि गोभी बड़ी जल्दी कुकर में बनाएंगे तो हम घुट जाती है, घुटेगी ना, खिले खिले ही रहे गोभी के फूल भी, इसलिए गोभी को मैं अच्छी तरह से फ्राई करूँगी। गोभी का भी जब कलर थोड़ा सा चेंज हो जाएगा, तभी मैं इसमें गाजर डाल दूँगी। और गाजर भी मैंने ऐसे लंबे लंबे स्लाइसिस में ही काटे हैं। सब चीज़ में थोड़ा मोटा मोटा ही काटा है, क्योंकि अगर हम छोटा छोटा काटेंगे तो सारे घुट जाएंगे, उसका दिखेगा नहीं, सब वेजिटेबल्स दिखेंगी नहीं हमारे पुलाव में, तो इसलिए थोड़ा सा मोटा मोटा डाला है। अब जैसे ही इसका भी कलर हल्का चेंज हो, हमें इसे निकाल लेना है। हमें इसे सिर्फ 60-70% ही कुक करना है, पूरा 100% कुक नहीं करना, बस कलर चेंज हो हमें निकाल लेना है। अब मैंने इसमें से बाकी बचा हुआ ऑयल निकाल दिया है। अब इसमें मैं ये सारे लहसुन भी डाल दूँगी। लहसुन मैंने 1 कटोरी भर के लिया है, देख सकते हैं आप। लहसुन को भी हम फ्राई करेंगे, क्योंकि पुलाव में अगर जब तक हम लहसुन का पुलाव बनाए तो लहसुन काफ़ी अच्छी क्वांटिटी में डालना चाहिए, इसलिए 1 कटोरी भर के मैंने लिया है। और देखिए लहसुन का भी कलर चेंज हो चुका है। बस ऐसे ही करना है, हमें ज़्यादा नहीं जलाने हैं, नहीं तो उसका अपना टेस्ट जो है वो ख़त्म हो जाएगा और उसमें कड़वापन आ जाएगा। इस स्टेज पे हम लहसुन को भी निकाल लेंगे। और सारी वेजिटेबल्स मैं एक साथ ही निकाल रही हूँ, एक बड़े से बॉल में। अब एक्स्ट्रा ऑयल निकालने के बाद हम इसमें सबसे पहले ये खड़े मसाले डाल देंगे, लौंग, इलायची, जीरा, तेज़पात, जो भी गरम मसाले आप खड़े मसाले डालना चाहते हैं इसमें वो डाल सकते हैं। यहाँ आप दालचीनी भी डाल सकते हैं, पर मेरे घर में चावलों में कोई दालचीनी पसंद करता नहीं है, इसलिए मैंने डाला नहीं है। ये ऑप्शनल है, आप यूज़ करते हैं तो आप डाल सकते हैं दालचीनी भी।
और डालते ही मसाले को बिल्कुल हल्का सा टर्न करते ही इसमें हम प्याज डाल देंगे, क्योंकि हमें इसके खड़े मसालों की इस वक्त खुशबू आते ही इसमें डालना है, ज़्यादा जलाना नहीं है, नहीं तो वो काला काला टेस्ट देता है जीरे का, वो नहीं करना हमें। सिर्फ जैसे इसमें गर्म तेल है डालते ही इसमें खुशबू आने लगेगी तो हम डाल देंगे। प्याज का रंग हल्का ब्राउन होते ही इसमें हम टमाटर और अदरक जो हमने कद्दूकस करी थी वो डाल देंगे, उसको अच्छी तरह चलाएंगे। टमाटर यहाँ हमने इसमें एकदम सॉफ्ट कर लेंगे, इसलिए मैंने बिल्कुल बारीक काटे हैं। अब मैं इसको ऐसे ही तेल के साथ डाल के 1 मिनट के लिए ढक के पकाऊंगी, ताकि ये टमाटर और सॉफ्ट हो जाए। गैस थोड़ी फ्लेम लो कर लेंगे। यहाँ मैंने मटर डालना भूल गई थी, मैंने फ्रोज़न मटर डाल दिया है। और देखिए मैंने शिमला मिर्ची अलग निकाल ली है, क्योंकि शिमला मिर्ची का टेस्ट जब भी आता है जब क्रंची सा रहे, नहीं तो वो घुट जाती है, वो नहीं करना हमें, इसलिए हम लास्ट में डालेंगे बाकी सब्जियों के बाद में, तो इसलिए से मैंने निकाल लिया है। देखिए टमाटर हमारे सॉफ्ट हो चुके हैं, आपको दिख रहा होगा। हल्का से ऐसे हम चमचे से क्रश कर देंगे। अब हम इसमें ये जो सारे हमने नॉर्मली मसाले लिए हैं, नमक, मिर्ची, गरम मसाला और हल्दी, ये भी डाल देंगे। यहाँ मैं आपको रेशो बता देती हूँ, 2 गिलास के हिसाब से मैं 2 चम्मच नमक, 1.5 चम्मच लाल मिर्ची, 2 चम्मच धनिया पाउडर, आधी चम्मच हल्दी और 1/4 चम्मच मैंने इसमें गरम मसाला डाला है। बाकी आप अपने टेस्ट से, अगर आप चटपटा ज़्यादा खाते हैं तो इसमें 2 हरी मिर्चें भी बारीक काट के डाल सकते हैं, या फिर लाल मिर्ची की क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। पर मैं नॉर्मल बना रही हूँ, ज़्यादा चटपटे बनाएंगे, ज़्यादा मिर्ची डालेंगे तो सब्जियों का जो फ्लेवर होता है वो ख़त्म हो जाता है। यहाँ देखिए मसाला अच्छी तरह डाल के, और इसमें मैंने थोड़ा सा, बिल्कुल जो चमचा आपको दिख रहा है मेरे हाथ में, बस इतना ही पानी डाला था। डाल के इसको अच्छी तरह मिक्स कर देंगे, और मसाले को अच्छी तरह पकने के लिए हम इसको ढक के पकाएंगे। इसमें पानी ज़्यादा नहीं डालेंगे, बिल्कुल कम ही पानी डाला है, ताकि मसाले ना लगे और हमारा मसाला अच्छी तरह पक जाए। इसको हम यहाँ पर 2 मिनट ढक के पकाएंगे। देखिए ढक के पकाने के बाद कितना अच्छा ऑयल ऊपर आ चुका है, और हमारे टमाटर भी अच्छी तरह पिस चुके हैं। हमारा मसाला एकदम रेडी है। अब हम इसमें यहाँ जो हमने ये सारी वेजिटेबल्स हमने फ्राई करी थी वो हम इसमें डाल देंगे। लहसुन भी इसके साथ ही है, इसके अंदर ही है, तो लहसुन भी इसके साथ ही डालेंगे। और ये देखिए लहसुन, आलू, बीन्स, सोयाबीन्स, गोभी, गाजर, मटर सब मैंने डाल चुकी हूँ। और इस मसाले का अच्छी तरह इसको मिक्स करेंगे, ताकि मसाला हर सब्जी पे अच्छी तरह लग जाए और कहीं से फीका ना रहे सब्जी। अच्छी तरह चलाएंगे। आप देख सकते हैं कितना अच्छा कलर आया है सब्जी में मसालों का। अब इसमें बिल्कुल 1 चमचा मैंने पानी और डाला है, ताकि नीचे ना लगे मसाला, और उसको भी इसका मिक्स कर लिया है। और फ्लेम इस टाइम पे लो ही रखी हुई है, फ्लेम को लो ही रखिएगा। थोड़ा सा लो फ्लेम पे इसको पकाएंगे हम, 2 से 3 मिनट और रख देंगे। यहाँ मैंने 2 गिलास चावल लिए थे, चावल को अच्छी तरह धो के मैंने पानी निकाल दिया है। और ये देखिए 2 मिनट हो चुका है, फ्लेम लो है, और कितना अच्छा हमारा मिक्स हो गया मसाला, हर सब्जी भी लग चुका है, आपको दिख रहा होगा। ये देखिए बस अब इसमें हम ये चावल ऐड कर लेंगे। ये धुले हुए चावल हैं अच्छी तरह। मैंने इन्हें सिर्फ, मेरा बासमती राइस है, सिर्फ 10 मिनट भिगोना होता है। इतने मैं सब्जियां फ्राई कर रही थी, इतने मैंने इसे भिगोया था बस। आप अपने चावलों के हिसाब से चावल भिगोइएगा। अब हम इसको अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। ये देखिए सारा चीज़ इसमें साथ साथ मिक्स कर लेंगे, ताकि हर मसाले में सब्जी और चावल अच्छी तरह मिक्स हो जाए, कहीं से पीले कहीं से वाइट ना रहें। तो इसे अच्छी तरह चलाएंगे हम। देखिए ऊपर से नीचे करेंगे अच्छी तरह। अब यहाँ जितना मैंने चावल लिया था उतना ही मैं पानी डाल रही हूँ। मैं 2 गिलास में 2 गिलास पानी ही डालती हूँ, इससे मेरे एकदम परफेक्ट से चावल बनते हैं। तो यहाँ मैं 2 गिलास पानी डाल चुकी हूँ। चावल पे पानी डालने के बाद अच्छी तरह मिक्स करेंगे, ताकि कहीं से खट्टे ना रहे, और जहाँ ही खट्टे रहते हैं वहाँ पर फिर वाइट वाइट रहते हैं चावल, इसलिए अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। और एक बार इसमें नमक ज़रूर चेक कर लेंगे। अगर आपको नमक कम लग रहा है तो आप उसमें थोड़ा और डाल दीजिएगा। मेरा एकदम परफेक्ट नमक था। और ये देखिए एकदम सारा मिक्स हो चुका है। अब मैं इसको ढक्कन लगा के इसमें विसल करने के लिए रख दूँगी। यहाँ सिर्फ हमें 1 सीटी चाहिए। और यहाँ हमें शिमला मिर्ची नहीं डाला है, शिमला मिर्ची मैं बाद में डालूँगी जब इसे खोलूँगी। और ये धनिया भी मैं बाद में ऐड करूँगी इसमें, इन दोनों को मैं अलग रख दूँगी। ये देखिए मेरी 1 सीटी आ चुकी है, बस 1 ही सीटी लगाएंगे हम। जैसे पूरी विसल ख़त्म हो जाएगी हम इसको बंद कर देंगे कुकर को।
और रख देंगे। ये देखिए मैंने एक सीटी लगाने का बंद कर दिया था गैस को। अब मैं इसकी पूरी विसल निकलने के बाद इसका खोल रही हूँ। ये देखिए कितना अच्छा हमारा वो सब्जी। अब इसमें मैं डाल दूँगी शिमला मिर्ची और ये धनिया पाउडर और ये हरी मिर्चें। हरी मिर्ची ऊपर से डालने से क्रंचीनेस आती है, खाने में स्वाद लगती है। और इसको हर चीज़ के साथ मिक्स कर देंगे, ऊपर नीचे कर लेंगे थोड़ा सा वेजिटेबल्स को, चावलों को, ताकि जो हमने शिमला मिर्ची डाली वो नीचे चली जाए और इस भाप में थोड़ी सी सॉफ्ट हो जाए, बस ज़्यादा ना गले। और इसका शिमला मिर्ची का अपना जो टेस्ट है वो बिल्कुल ख़राब ना हो, नहीं तो वो ज़्यादा घुल जाती हैं, पता ही नहीं चलता कि आपने शिमला मिर्ची भी ऐड करी है। और यहाँ देखिए बड़े बड़े हमने सब्जियों के पीसेस करे तो हर वेजिटेबल्स अपना दिख रही है। और चावल भी देखिए कितना अच्छा सॉफ्ट हो चुका है, एकदम परफेक्ट गल गया है चावल हमारा। बस अब इसे डालने के बाद हम इसे 2 मिनट के लिए ढक के, ऐसी ढक्कन लगा के, क्योंकि इसमें भी बहुत गैस होती है, ढक के रख देंगे तो उसमें हमारी शिमला मिर्च और धनिया अच्छी तरह मिक्स हो जाएगा। लीजिए मैं इसको ऐसे ढक के रख रही हूँ। जब ये पूरी अपने आप विसल निकल जाएगी तब हम इसको खोलेंगे। देखिए अब हमारी पूरी विसल निकल गई है और ये हमारे एकदम रेडी है चावल, हमारे वेज लहसुन के पुलाव। ये देखिए कितना खिला खिला मेरा एक एक दाना बना है। अब इसके ऊपर आप, अगर आप घी खाते हैं तो घी डाल सकते हैं, अगर आप घी नहीं यूज़ करते तो बिना घी के भी खा सकते हैं। स्वाद बहुत ही अच्छा आएगा, टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। और लहसुन जो बच्चे नहीं खाते आराम से खा सकते हैं इसके साथ। और इसमें मुंह में जब लहसुन आता है तो उसका टेस्ट भी बहुत अच्छा लगता है, छोटे बड़े सबको बहुत पसंद आते हैं। मेरे घर में तो अधिकतर बच्चे बहुत शौक से खाते हैं। अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी है तो ज़रूर कमेंट कीजिए। लीजिए हमारे पुलाव एकदम रेडी हैं, खिले खिले लहसुन के पुलाव, मिक्स वेज पुलाव, देख सकते हैं आप। ये देखिए कितना अच्छा सब्जियां दिख रही है इसमें, लहसुन, शिमला मिर्च, आलू, गोभी, सब खिली खिली ऊपर ही दिख रही हैं। ये देखिए चावल भी एकदम खिला खिला बना है। और यहाँ मैं इसको थोड़ा सा बूंदी का रायता और अचार के साथ सर्व कर रही हूँ। और अगर आप चाहते हैं तो उसे लाल चटनी के साथ भी सर्व कर सकते हैं, इमली की चटनी के साथ भी खा सकते हैं। पर अगर आप इसको दही के साथ, रायते के साथ और अचार के साथ खाएंगे तो इसके स्वाद में और इन्हेंस होगा, काफ़ी अच्छा स्वाद आएगा। इसका स्वाद बहुत ही बढ़िया बना है। ये देखिए साथ में रायता लीजिए, रायता इसमें थोड़ा गाढ़ा ही अच्छा लगता है दही का। देखिए फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय।